ये जो आपका टी पैड है, ये इतना बड़ा होने के बाद ही लगाया जाता है और इतना बड़ा होने से वो आपको लगा देता है। और ये जो आपको पहले ऐसा होता है और ये प्लास्टिक के अंदर मिट्टी डाल के फिर एक पत्ता जो आपको उसको काट के लगा देते हैं, फिर उस पत्ता से एक एक उतना बड़ा होने के बाद लगा देते हैं। फिर ऐसा होता है, ये देखिए, ये हमारे लोकल है। हाँ, इतना सुंदर है। قلبي معلق فيها من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم